ये खूबसूरत नज़ारा है नोंगलिम शिलोंग डिवीजन मेघालय का, जहां हर तरफ हरियाली, शांत नदी और ठंडी धुंध प्रकृति की असली खूबसूरती दिखाती है। कम लोगों को पता है कि मेघालय में कई छोटी जलधाराओं को गांवों के पानी और खेती के लिए प्राकृतिक तरीके से संरक्षित किया जाता है। बारिश और कोहरे की वजह से यहाँ की वादियां साल भर हरी भरी रहती हैं। बहते पानी की आवाज और पेड़ों के बीच फैली शांति इस जगह को किसी स्वर्ग से कम नहीं बन